बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपके साथ गुलबनफ़शा की एक रेमेडी शेयर करने लगी हूँ। ये बहुत मुफीद और आज़मुद्दा नुस्खा है। इसमें थोड़ा सा गुलबनफ़शा डालना है और 2 इलायचियाँ। ये 2 कप की रेसिपी है। अगर किसी को ज़्यादा चाहिए तो उसके हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा ले। और इसको पैन में 2 से 3 कप पानी डाल के पकाना है और स्टीम भी उसके अंदर ही रहे। जब पानी अच्छी तरह पक जाए छान के शहद उसमें डाल के पी ले, इंशाल्लाह फ़ाका होगा। ये खांसी, ज़ुकाम, गले ख़राब, नाक बंद का बेहतरीन नुस्खा है। इसे ज़रूर आज़माएं। खुदा आए मैं आपको गुलबनफ़शा बॉयल करने का तरीका बताती हूँ। 2 कप पानी लेना है, जिसमें थोड़ा सा गुलबनफ़शा डालना है और 2 सब्ज़ इलायची, और इसको हमेशा आपने ढाँप के ही पकाना है। जब अच्छी तरह ये पक जाए पानी तो ये येलो या लाइट ग्रीन हो जाएगा, सब्ज़ सा हो जाएगा पानी। फिर इसको छानना है, छान के फिर इसमें आपने शहद मिक्स करना है। अब मैं इसका ढक्कन खोल के आपको बताती हूँ कि इसको कितनी देर तक बॉयल आना चाहिए। 5 मिनट लगते हैं इसको बॉयल आने में, और इसको हल्की आंच पे ही पकाना है। अब मैं छान के आपको इसका कलर दिखाती हूँ और कितनी क्वांटिटी में बड़े यूज़ करें और कितनी क्वांटिटी में छोटे बच्चों को दें। आप आधा कप आपने बड़ों के लिए, आधा कप बड़ों के लिए और इससे हाफ बच्चे के लिए। इसमें शहद की 1 छोटी चम्मच मिक्स करनी है आपने, और थोड़ा नीम गर्म ही पीना है। छोटे बच्चों को फीडर में डाल के भी आप दे सकते हैं। इससे रेशा निकलनी शुरू हो जाती है जो सीने में जम चुकी होती है बच्चों के। आपको ये मेरी रेमेडी कैसी लगी? अगर आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।